हेलो गाइस, मैं अनुपम आ गया एक नई वीडियो के साथ और आज हम बात करेंगे बॉक्स ऑफिस कलेक्शन ऑफ बड़े मियाँ छोटे मियाँ। इसके पहले मैं बोलना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर ऑफ स्क्रीन काउंट। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि बड़े मियाँ छोटे मियाँ को हिंदी, तमिल, तेलुगु और मलयालम में लगभग 4000 स्क्रीन पर इंडिया में एक साथ रिलीज़ किया गया था। और मैं बता दूं कि मैं यहाँ पर सिर्फ डोमेस्टिक कलेक्शन की बात कर रहा हूँ। मैं वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की डिटेल जो है वो आपको बाद में दूंगा। अभी हम बात करेंगे डोमेस्टिक कलेक्शन की। अब बात करते हैं फिल्म के फ्राइडे कलेक्शन की, यानी कि दूसरा दिन। तो फिल्म ने दूसरे दिन कलेक्ट किया था 7 करोड़ 60 लाख। उसके बाद तीसरे दिन यानी कि सैटरडे को ये फिल्म का कलेक्शन हुआ था 8 करोड़ 50 लाख और संडे को फिल्म ने कलेक्ट किया 9 करोड़ 5 लाख। तो गाइस, संडे को मैं सोच रहा था कि कलेक्शन थोड़ा हाई होगी क्योंकि संडे को ज़्यादातर छुट्टियां होती है, पर ऐसा नहीं हुआ। उसके बाद बात करते हैं मेक और ब्रेक मंडे की, क्योंकि मंडे को पता चलता है कि पिक्चर की जो पोटेंशियल है उसके हिसाब से कितना कलेक्ट कर पाई है पिक्चर। मंडे को दोस्तों ये कलेक्शन सिर्फ 2.5 करोड़ का था, जो कि काफ़ी कम है। तो अभी तक की जो टोटल कलेक्शन की मैं बात करूं तो फिल्म का टोटल कलेक्शन लगभग 44 करोड़ है। ये मैं इंडियन कलेक्शन की बात कर रहा हूं, मैं वर्ल्ड वाइड की बात नहीं कर रहा हूं। अगर किसी पिक्चर को 4000 स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया और उसकी 5 दिन की कलेक्शन सिर्फ 44 करोड़ है, ये काफ़ी कम है। और फिल्म का जो बजट है वो 350 करोड़ रुपए बताया गया। जैसा कि आपको पता है कि बड़े मियाँ छोटे मियाँ को डायरेक्ट किया था अली अब्बास जफर ने और इसके प्रोड्यूसर थे जैकी भगवानी। ये फिल्म ईद के मौके पर रिलीज़ हुई थी तो एक्सपेक्टेशन काफ़ी हाई थी। ईद के मौके पर यह फिल्म क्लैश हो गई थी अजय देवगन की मैदान मूवी के साथ। फिर भी ट्रेड एनालिस्ट ने बोला था कि ये फिल्म लगभग 20 से 25 करोड़ का ओपनिंग ले सकती है, पर एडवांस बुकिंग जो है उतनी अच्छी नहीं हुई थी बड़े मियाँ छोटे मियाँ की। तो सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट डे कलेक्शन ऑफ बड़े मियाँ छोटे मियाँ। तो फर्स्ट डे इस मूवी ने जो कलेक्ट किया था वो था लगभग 15 करोड़ 65 लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, जो कि ट्रेड एनालिस्ट ने एक्सपेक्टेशन किया था उस हिसाब से ये पिक्चर कलेक्ट नहीं कर पाई थी। हाँ, ये जरूर है कि ये पिक्चर क्लैश थी, पर 15 करोड़ 65 लाख एक बिग बजट फिल्म के लिए, फिल्म का बजट काफ़ी बड़ा था, उसके हिसाब से कम है। तो गाइज, अगर मैं लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करूं तो मुझे लगता है कि ये फिल्म 55 से लेकर 60 करोड़ के बीच का कलेक्शन कर पाएगी, जो कि काफ़ी कम है। पिक्चर को 4000 स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया, ईद के मौके पर पिक्चर रिलीज़ हुई, स्टार कास्ट काफ़ी बड़ी थी, डायरेक्टर काफ़ी बड़े थे, उसके बावजूद ये पिक्चर का कलेक्शन जो है काफ़ी कम हुआ। और वर्डिक्ट ये पिक्चर का जो मेरे हिसाब से डिजास्टर होने वाला है। तो गाइस, ये बताइएगा कि आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको क्या लगता है कि इस पिक्चर का जो ओवरऑल कलेक्शन है वो कितना हो सकता है। थैंक यू गाइस।